डे 5 प्रोजेक्ट रिबिल्ड। पहले 7 दिन गायब था क्योंकि पहले शोल्डर इंजर्ड हुआ, फिर इंस्टाग्राम ने मेरा अकाउंट उड़ा दिया, पनौती प्रो मैक्स। लेकिन अब वापस आ गया हूँ, वही 9 से 9 की मेडिकल स्टोर वाली लाइफ। आज एस्थेटिक के नाम पे बस थोड़ी सी बारिश मिली, दिन भर स्टोर पे काम किया और रात 10 बजे सीधा जिम। शोल्डर अब पहले से बेटर है तो आज हल्का वर्कआउट कर लिया। 11:30 बजे घर वापस आया, डिनर किया और डे 5 कंप्लीट हुआ। कोई फेक मोटिवेशन नहीं, बस प्रोजेक्ट रिबिल्ड। डे 5 ऑफ 100।